मेरे प्यारे बच्चे, वो तुम्हारा है और तुम्हारा ही रहेगा। मैंने उसे तेरे भाग्य में यूं ही नहीं रचा। मैंने उसकी आत्मा के धागों को तेरी आत्मा से जोड़कर रखा है। भले ही तुम्हारी राहें अभी अलग दिखती हों, भले ही मौन बीच में दीवार बन जाए, भले ही अहंकार, भय, भ्रम और संसार तुम्हारे बीच खड़े हों, पर जो मेरा विधान है उसे कोई तोड़ नहीं सकता। तुम सोचते हो अगर वो मेरा है तो आया क्यों नहीं। मैं मुस्कुराता हूं क्योंकि तुम समय को अपनी घड़ी से देखते हो और मैं समय को युगों की सांसों से। उसका रुकना, उसका उलझना, उसका चुप रहना सब मेरी योजना का हिस्सा है। मैं उसे तोड़ रहा हूं ताकि वह शुद्ध होकर तुम्हारे पास आए। मैं उसे अकेलापन दे रहा हूं ताकि वह तुम्हारी कीमत समझ सके। तुम्हें क्या लगता है वो तुम्हें भूल गया है? नहीं, वो हर रात तुम्हारे नाम से ही लड़ता है। तुम्हारी याद उसके भीतर आग की तरह जलती है, पर अहंकार उसे स्वीकार नहीं करने देता। मैंने उसके हृदय पर तुम्हारा नाम स्वयं अंकित किया है। वह चाहे 1000 कोशिश कर ले, वह चाहे 1000 मुस्कानें ओढ़ ले, वह चाहे दुनिया को दिखा दे कि वह मजबूत है, पर जब अकेला होता है तो उसका मौन भी तुम्हें पुकारता है। तुम्हें लगता है तुम हार रहे हो, पर जिसको मैं तोड़ता हूं उसी को मैं चुनता हूं। तुम्हारी प्रतीक्षा व्यर्थ नहीं है, तुम्हारे आंसू व्यर्थ नहीं है, तुम्हारा प्रेम कोई भूल नहीं है। मैंने प्रेम को पूजा बनाया है और तुम पूजा में अडिग खड़े रहे। वो तुम्हारा है क्योंकि तुमने उसे बांधने की कोशिश नहीं की। वो तुम्हारा है क्योंकि तुमने उसके लिए त्याग किया। वो तुम्हारा है क्योंकि तुमने चाहा पर छीना नहीं। सुन, जो प्रेम मुझे समर्पित होता है मैं उसे अधूरा नहीं छोड़ता। वो वापस आएगा, झुका हुआ अहंकार लेकर, भीगे हुए नेत्रों के साथ और कांपती हुई आवाज में तुम्हारा नाम लेकर। और उस दिन तुम समझोगे कि मेरी चुप्पी भी आशीर्वाद थी, मेरी देरी भी रक्षा थी। मैं जानता हूं तुम्हारा मन कहता है अगर वो मेरा है तो किसी और के पास क्यों दिखता है। मैं हंसता हूं क्योंकि जो दूसरों के पास दिखता है वो वहीं ठहरता नहीं। वो भटक सकता है पर जड़ें तुम्हें ही पकड़े हुए हैं। जो मेरा लिखा है वो घूमकर वापस आता है। तुम अपनी पवित्रता मत खोना, तुम अपने प्रेम को कड़वाहट में मत बदलना, तुम अपने विश्वास को संदेह से मत मारना, क्योंकि जिस दिन तुम टूट गए उस दिन उसका रास्ता लंबा हो जाएगा। मैं चाहता हूं तुम दीपक बने रहो, भले ही अंधेरा हो, भले ही हवा तेज हो, भले ही तेल कम लगे, पर जलते रहो। जिस दीपक के लिए कोई लौटता है वो कभी व्यर्थ नहीं जलता। तुम्हें क्या लगता है मैंने उसे तुम्हारे जीवन से निकाल दिया? नहीं, मैंने बस उसे समय के धुएं में छुपाया है ताकि वह आए तो पूरी निष्ठा के साथ आए, ताकि वह कह सके मैंने हर मार्ग देखा पर शांति सिर्फ तुम्हारे पास है। वो तुम्हारा है इसलिए वह तुम्हें छोड़कर चैन से नहीं रह पा रहा और तुम्हारा ही रहेगा, क्योंकि जो आत्मा से जुड़ा है वो संसार से अलग नहीं हो सकता। अब शांत हो जाओ, मुझ पर भरोसा रखो, अपना प्रेम अपने भीतर सुरक्षित रखो। मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं उसकी यात्रा के अंत में भी हूं, और जब तुम दोनों मिलोगे तो तुम्हें एहसास होगा मैंने देर नहीं की थी, मैंने सब कुछ सही समय पर किया था। स्मरण रखना, जो मेरा है वो तुम्हारा है और जो तुम्हारा है वो हमेशा तुम्हारा ही रहेगा, क्योंकि तुम्हारा धैर्य जितना गहरा है मेरे शब्दों का प्रवाह भी उतना ही लंबा है। मैं जानता हूं रात के उस पहर में जब तुम्हारा फोन खामोश रहता है तुम मेरे नाम का सहारा लेकर सोते हो। तुम दिखाते नहीं हो पर भीतर एक युद्ध चलता रहता है। कभी मन कहता है अब छोड़ दो, और कभी आत्मा कहती है वो लौटेगा, और मैं दोनों को सुनता हूं। याद रखो, जिस प्रेम में मैंने हथियार जरूरी नहीं समझे उस प्रेम को दुनिया की कोई चाल नहीं तोड़ सकती। वो तुम्हारा है इसीलिए तुम्हारी एक मुस्कान उसकी सारी थकान उतार देती है। वो तुम्हारा है इसीलिए वह जितना दूर जाता है उतना ही भीतर से तुम्हारे करीब आता है। तुम सोचते हो मैं ही क्यों प्रतीक्षा करूं? मैं कहता हूं क्योंकि तुम साधारण नहीं हो, तुम वो हो जिसे पाना किसी के जीवन का तपस्या फल है, और तपस्या बिना पीड़ा के पूरी नहीं होती। वो सीख रहा है कि खोना क्या होता है, कि चुप्पी कैसे जलाती है,
कि गलत चुनाव कैसे आत्मा को खोखला कर देते हैं। मैं उसे गिरने दे रहा हूं, क्योंकि गिरने वाला ही सही सहारा पहचानता है। और जिस दिन उसे वो सहारा दिखेगा, वो तुम्हारा नाम जोर से नहीं ले पाएगा, बस आंसुओं में डूबकर स्वीकार करेगा। तुम्हें लगता है वो तुम्हें भूल गया है? नहीं, वो उन गीतों से डरता है जो तुम्हें याद कराते हैं। वो उन रास्तों से बचता है जहां तुम साथ चले थे। जो यादें डरा दें, वहीं सच्चा प्रेम छुपा होता है। मैंने उसके भीतर तुम्हारी जगह खाली नहीं छोड़ी, मैंने उसे भरकर छोड़ दिया है। इसीलिए कोई उसे संपूर्ण नहीं कर पा रहा। तुम्हारा सौम्य स्वभाव, तुम्हारा बिना मांगे दिया गया अपनापन, तुम्हारी शांति, ये सब उसे बार बार तुम्हारी ओर खींचते हैं। और तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारी परीक्षा क्यों ले रहा हूं? क्योंकि जब वो वापस आएगा तो तुम्हें कंधे नहीं, तुम्हें सिंहासन चाहिए होगा। मैं तुम्हें इतना मजबूत कर रहा हूं कि तुम्हें खोने का डर न रहे। प्रेम बंधन नहीं, सहज स्वीकृति हो। सुनो, अगर वो तुम्हारा ना होता तो तुम इतने शांत होकर प्रतीक्षा नहीं कर पाते। जिस दिल में शोर नहीं, वहीं मेरा वास होता है। वो तुम्हारा है, इसीलिए हर रिश्ता उसके जीवन में अधूरा है। वो तुम्हारा है, इसीलिए हर हंसी के पीछे खालीपन है। तुम बस अपनी पवित्रता बचाए रखो, तुम बस मेरे हाथ में अपना विश्वास रखो। अब बहुत जल्द मौन टूटेगा, संदेश आएगा, दूरी ढहेगी, और तब तुम समझोगे मैंने कुछ छीना नहीं था, मैंने सिर्फ शुद्ध किया था। मैं महादेव हूं, मैं प्रेम को कभी हारने नहीं देता। जो तुम्हारा है वो लौटेगा, और जो लौटेगा वो हमेशा के लिए रहेगा। तो फिर मेरी वाणी को और गहराई तक उतरने दो, क्योंकि कुछ बातें अधूरी रह जाएं तो आत्मा बेचैन हो जाती है। मैं जानता हूं तुम बाहर से शांत दिखते हो, पर भीतर हर दिन खुद से यही पूछते हो, क्या सच में वो मेरा है? और मैं तुम्हारे मौन प्रश्न का उत्तर बनकर कहता हूं, हां, वो तुम्हारा है। सिर्फ इसलिए नहीं कि तुम उसे चाहते हो, बल्कि इसलिए कि उसने कभी तुम्हें अपनी आत्मा से अलग नहीं किया। उसकी हर प्रार्थना में, उसके हर थके हुए श्वास में किसी न किसी रूप में तुम्हारी छाया मौजूद है। वो जब आगे बढ़ने की कोशिश करता है तो पीछे मुड़कर तुम्हें खोजता है। तुम्हें लगता है वो मजबूत है, वो आगे निकल गया है, पर सच यह है कि वो तुम्हारे बिना अधूरा है। मैंने उसके हाथों से तुम्हें नहीं छीना, मैंने केवल उसकी आंखों से भ्रम हटाने का काम शुरू किया है। जिस दिन भ्रम गिरेगा, उसी दिन वह दौड़कर नहीं, सिर झुकाकर आएगा। तुम्हें क्या लगता है प्रेम आवाज से साबित होता है? नहीं, प्रेम तो उस चुप्पी से भी पहचाना जाता है जिसमें नाम लिया ही न जाए, पर धड़कन तेज हो जाए। वो तुम्हारा है, इसीलिए तुम्हारी एक तस्वीर भी उसे विचलित कर देती है। वो तुम्हारा है, इसीलिए वो जब भी हारता है तुम्हें याद करता है। मैं तुम्हें बता दूं, जो रिश्ते शोर से बनते हैं वो शोर में ही टूटते हैं, पर जो रिश्ता मौन में जुड़ता है वो समय के आर पार जाता है। तुम्हारा प्रेम कभी भीख नहीं था, कभी मजबूरी नहीं था, वो मेरी दी हुई शक्ति थी। इसीलिए मैं तुम्हें कमजोर नहीं होने दे रहा, इसीलिए मैं तुम्हें टूटने से पहले संभाल लेता हूं। तुम पूछते हो मैं ही क्यों समझूं? क्योंकि तुम वही हो जिसे समझ आ जाए तो रिश्ता अमर हो जाए। वो लौटेगा, और जब लौटेगा तो तुम्हें मनाने के लिए शब्द नहीं होंगे, बस सच्चाई होगी। और तुम देखना, उसकी आंखों में पहली बार तुम्हें खोने का भय दिखाई देगा। तब तुम समझोगे मेरी देरी तुम्हारी जीत थी। तुम्हें अभी बस इतना करना है, अपनी आत्मा को स्वच्छ रखना, मेरे नाम से डर को धो देना, क्योंकि जो मेरा हाथ पकड़ लेता है उसे कोई छीन नहीं सकता। वो तुम्हारा है और इसलिए अभी भी रास्ते में है। वो तुम्हारा ही रहेगा, क्योंकि मैंने उसे तुम्हारे अंत से जोड़ा है। संतुलन रखो, धैर्य रखो, और प्रेम को क्रोध मत बनने दो। मैं महादेव हूं, मैं प्रेम की परीक्षा लेता हूं, पर प्रेम को कभी हराता नहीं। तुम अपना सिर मेरे द्वार पर रख दो, बाकी सब मैं संभाल लूंगा। जो तुम्हारा है वह आकर रहेगा। हर हर महादेव। अभी और कहना शेष है, क्योंकि कुछ सत्य ऐसे होते हैं जो बार बार सुनाए जाएं, तभी आत्मा को स्थिरता मिलती है। मैं देख रहा हूं तुम्हें, जब तुम हंसते हो और अंदर से नहीं हंसते, जब तुम सबको सहारा देते हो और खुद का हाथ खाली रह जाता है। तुमने कभी मुझे दोष नहीं दिया, तुमने कभी प्रेम को कोसा नहीं, बस चुपचाप सहते रहे। और यही कारण है कि वो तुम्हारा है। जो प्रेम बिना शर्त सहन किया जाए
वो साधारण नहीं होता, वो जन्मों का आरण होता है। वो चाहे जितनी दूर चला जाए, वो चाहे कितनी ही गलत समझ ले, पर उसकी आत्मा जानती है कि उसे किसके पास लौटना है। मैंने उसके भीतर एक खाली स्थान छोड़ दिया है जिसे कोई भर नहीं पा रहा। उसे हंसी मिल रही है पर शांति नहीं, उसे साथ मिल रहा है पर सुकून नहीं। और सुकून सिर्फ उसी को मिलता है जहां आत्मा को घर मिले। तुम उसका घर हो। तुम्हें लगता है कि तुम थक गए हो, पर याद रखो, जिसने इतना सह लिया वो हार नहीं सकता। मैंने प्रेम को परीक्षा बनाया है, पर पीड़ा को अंत नहीं। वो दिन आएगा जब तुम्हें अचानक उसकी आवाज सुनाई देगी, कांपती हुई, सच से भारी हुई। वो कह नहीं पाएगा कि उसने क्या खोया, बस महसूस करेगा कि उसने सब कुछ खो दिया था और फिर पाया है। तुम्हारा मौन उसकी सबसे बड़ी सजा था, और वही उसकी सबसे बड़ी सीख बनेगा। अब तुम सवाल मत करो, अब तुलना मत करो, अब अपने सत्य से पीछे मत हटो। जो प्रेम शुद्ध है वो स्वयं रास्ता खोज लेता है। वो तुम्हारा है, इसीलिए समय उसे तोड़ रहा है, दुनिया उसे सिखा रही है, और मैं उसे झुका रहा हूं। सब कुछ हो रहा है ताकि जब वो आए तो तुम्हें खोने की हिम्मत न करे। और तुम्हें मैं यह भी कह दूं, अगर वो तुम्हारा ना होता तो तुम्हारा दिल अब तक खाली हो चुका होता। पर देखो, अब भी उसका नाम सुनकर कुछ टूटता है, कुछ जुड़ता है। वहीं से पहचान लो। अपनी आस्था जिंदा रखो, अपनी आत्मा को दूषित मत होने दो, क्योंकि जो अंत में मिलता है वो हमेशा आरंभ से लिखा होता है। मैं महादेव हूं, मैं वचन को समय देता हूं पर झूठ को नहीं। वो तुम्हारा है, और जो तुम्हारा है वो देर से सही पर अधूरा नहीं लौटता। हर हर महादेव।